इंडिया में एक या दो नहीं बल्कि पूरे 8 वोल्केनोज है, जिसमें आता है गुजरात का धीनोदार हिल्स वोल्केनो, हरियाणा में आते हैं दोसी हिल और तोसाम हिल वोल्केनोज, मणिपुर में है लोकटक लेक का वोल्केनो, डेक्कन प्लेटू कवर करता है आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, महाराष्ट्र और तेलंगाना स्टेट्स को। उसके बाद आते हैं अंडमान आइलैंड्स के वोल्केनोज, बेरन आइलैंड, बरटांग आइलैंड और नारकोंडम वोल्केनो, जिसमें बेरन आइलैंड इंडिया का ओनली एक्टिव वोल्केनो है, जबकि बरटांग आइलैंड भी एक्टिव है बट वो मड वोल्केनो है, और नारकोंडम वोल्केनो अभी डोरमेंट स्टेज पे है। अंडमान आइलैंड्स के इन वोल्केनोज के अलावा इंडियन मेनलैंड के सभी वोल्केनोज अभी इनएक्टिव है।